देखो देखो दोस्तों, भगवान ने इस औरत के साथ क्या कर दिया। दरअसल इस औरत के पति की डेथ हो जाती है, जिसके कारण ये औरत दूसरी शादी करने की मन बना लेती है। लेकिन इस औरत के सर के सारे बाल गिर चुके थे और फिर यह औरत अपने बालों को लगवाने के लिए इस आदमी के पास आती है, क्योंकि इस आदमी के शहर में चर्चे होते हैं कि यह किसी भी टकले व्यक्ति के नए बाल लगा सकता है। फिर यह आदमी इस टकली औरत के भी बिना हिचकिचाहट के नए बाल लगाने में लग जाता है, जिसके लिए यह आदमी इस औरत के टकले को अच्छी तरह से साफ करने लगता है। दोस्तों, इस औरत के बाल लगने के बाद भी कोई इससे शादी करेगा? उसे देखने से पहले आप भी मानते हो कि पापा ही घर की सारी जरूरतें पूरी कर सकता है? तो उस पापा के लिए लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कर कमेंट में बताएं 20+20 कितने होते? तो दोस्तों, ये देखो, ये औरत बाल लगने के बाद कितनी जवान लग रही है, जिससे इससे कोई भी शादी करने को राजी हो जाएगा।